4 बज रहे हैं और इनका डॉग ऑर्डर था, वो भी मैं आप लोग को दिखाऊंगा। तो मैं आपको ये बता दूं कि कल इन्होंने रात को 9-10 बजे कौन सा डॉग है वो भी हम आपको बताएंगे। सबसे पहले हम भैया से बात करेंगे कि भैया इतना सुबह में कैसे आ पाए, इतना ठंड। सेम डे डिलीवरी इतना दूर से चल के आए 200 किलोमीटर के ऊपर। पेट्सों से किसी को लेना हो तो क्या कहना चाहेंगे आप इनका यूट्यूब चैनल है आर्यन पेट शॉप, उनको सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए, उसमें नंबर दिया हुआ रहता है। टागर पे है, सेल सब लोग करते हैं, लेकिन बच्चे को आप सेफली लेकर जाएंगे और कस्टमर को देंगे ना तो प्रॉब्लम नहीं होगा। और बच्चे को जब हम सेफ ही नहीं ले जाएंगे तो कस्टमर को प्रॉब्लम होगा। दोस्तों मैं आर्यन पेट शॉप से, और आज मैं अभी मौजूद हूँ भागलपुर में। आप स्टेशन देख रहे होंगे, एक बार स्टेशन की तरफ घुमाइए कैमरा। ये स्टेशन है भागलपुर स्टेशन, और अभी समय 4:30 बज रहे हैं और इनका डॉग ऑर्डर था, वो भी मैं आप लोग को दिखाऊंगा। तो मैं आपको ये बता दूं कि कल इन्होंने रात को 9-10 बजे बुकिंग किया था और रात हम लोग तुरंत 11 बजे ट्रेन थी पटना से भागलपुर के लिए। तो हम लोग मॉर्निंग में अभी जस्ट पहुँचे हैं और भैया को बुलाया, भैया तुरंत पिकअप करके आ भी गए, तो बहुत बड़ी बात लगती है। तो कौन सा डॉग है वो भी हम आपको बताएंगे। सबसे पहले हम भैया से बात करेंगे कि भैया इतना सुबह में कैसे आ पाए इतना ठंड के मौसम में। तो सबसे पहले तो भैया अपना नाम बता दें। मेरा नाम शुभम है। ये भागलपुर में कहाँ पे है? ये भागलपुर में बड़ी पोस्ट ऑफिस के पास में रहता हूँ। कल मैंने आपको संपर्क किया था डॉग के लिए, सेम डे डिलीवरी मिला। इतना दूर से चल के आए 200 किलोमीटर के ऊपर। ये भैया कहना है कि सेम डे डिलीवरी मिला, और बहुत बड़ी बात रखती है। भैया ने लेट ऑर्डर किया था लेकिन इनको जल्दी सामान मिल गया। वही यहाँ पे मतलब कितने सालों से आप रह रहे हैं भागलपुर? मेरा जन्म यहीं पर है। अच्छा, यहीं पे आता है। तो डॉग तो बहुत सारे भैया, वही डॉग आपने क्यों चूज़ किया, क्या कारण है? मेरे घर में एक छोटा बीगल वाला है। अच्छा, तो उसके साथ एक कंपेनियन खोजने के लिए मैंने छोटा ही डॉग को सेलेक्ट किया। चलिए कौन सा डॉग है मैं आप लोग को वो भी दिखाऊंगा। आप लोगों को कैसा लगा है आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। फिलहाल आप भैया से बात कीजिए। भैया और भी कुछ अपना एक्सपीरियंस बताना चाहें, इस डॉग में क्या क्या खासियत होता है, ये फैमिली डॉग होता है या नहीं होता है, वो बताया। फैमिली डॉग होता है, ये बहुत ही यूजफुल डॉग है, इंटेलिजेंट डॉग है। ये वो डॉग है जो कि बीगल डॉग है, ये फीमेल है। वैसी क्वालिटी आप रिंकल वगैरह सब कुछ देख सकते हैं। अब ये डॉग आप लोगों को कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो भैया ये अभी डॉग आपके पास जा रहा है। अब ये बताइए कि वीडियो कॉल में जो दिखाया गया था वही डॉग है या फिर अलग है? एकदम सेम है, कहीं कोई डिफरेंट तो नहीं है। और इसका रिंकल वगैरह आप देख रहे होंगे, हेड मजल वगैरह, ये कैसा आपको लगा ये देख लीजिए। क्वालिटी कैसी है भैया डॉग की? तो हमारे पेट्सों से किसी को लेना हो तो क्या कहना चाहेंगे आप इनका यूट्यूब चैनल है आर्यन पेट शॉप, उनको सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए, उसमें नंबर दिया हुआ रहता है डिटेल्स में, उसमें आप फ़ोन करके घर मंगवा सकते हैं। ये डिलीवरी वगैरह कैसा है भैया हम लोग का? बहुत अच्छा है, स्मूथ डिलीवरी एक्सपीरियंस रहा, सब चीज़ बहुत अच्छा रहा। भैया आपने एडवांस भी किया था, कितना एडवांस किया था आपने? एडवांस मैंने 5000 किया था। देखिए भैया ने 5000 एडवांस किया था, मतलब आज ही किया था एडवांस कहा जाता है ना भैया? आज ही आज ही किए थे, मतलब रात को 10 बजे, और अभी इनको डिलीवरी मिल गया। भैया मतलब परफेक्ट वही डॉग है ना जो वीडियो पे दिखाया गया था? कहीं कोई चेंजिंग वगैरह तो नहीं है? नहीं, बहुत सारे लोग होता है कि नहीं दिखाया कुछ और मिल कुछ और रहा है। चलिए, मतलब हमारे डॉग से, हमारे शॉप से डॉग लेना चाहिए, सही में अच्छा मिलता है, क्वालिटी अच्छी मिलती है, बच्चे का ग्रोथ वगैरह सब अच्छा मिलता है हमारे शॉप से। बहुत अच्छा, ज़रूर आप देखिए भैया के लिए मैंने फूड भी से बताया था कि भैया अगर आप चाहें तो फूड भी ले लें, लेकिन भैया ने बताया कि मेरे पास ऑलरेडी एक पग डॉग है तो उसका फूड मेडिसिन वगैरह सब कुछ है। तो और भैया के लिए मैंने ये पेट का कीड़ा का दवा लाया था, मुझे पता था कि भैया के पास नहीं होगा, तो ठीक है, तो पेट का कीड़ा का दवा लिया है। आप ये देख सकते हैं, ये 15-15 दिन पे देना होता है, ये पेट का कीड़ा का दवा है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो बस
आप लोग क्वालिटी देख लीजिए, ठंड का मौसम है और कैसे लाते हैं बच्चे को, कैसे ले जाएं वो आप लोग जरूर दिखाएं। और अभी हम आप लोग को दिखाना भी चाहेंगे। आप इधर कैमरा घुमाइए। ये देखिए बच्चा इसी में आया है और तो बच्चे को आप लोग लाए तो ऐसे ही ढक कर लाएं जिससे बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं हो। सेल करने वाले हज़ारों के तादाद पे हैं, सेल सब लोग करते हैं, लेकिन बच्चे को आप सेफली लेकर जाएंगे और कस्टमर को देंगे ना तो प्रॉब्लम नहीं होगा। और बच्चे को जब हम सेफ ही नहीं ले जाएंगे तो कस्टमर को प्रॉब्लम होगा, दैट मीन्स हमको प्रॉब्लम होगा। तो आप लोग कभी भी डिलीवरी करते हैं या फिर जो भी हमारे व्यूअर लोग देख रहे हैं तो बच्चे को सेफ रखिए, क्योंकि ठंड का मौसम है और अभी सुबह के 4:30 बज रहे हैं। तो प्लीज़ और ज़्यादा कुछ नहीं, बाकी तो आप लोग को पता ही है। अगर आप लोग को ऐसा ही डॉग लेना हो तो हमारे क्या डिस्क्रिप्शन में नंबर डाला हुआ है, स्क्रीन पे नंबर होता है, तो आप लोग कॉल कर सकते हैं। अगर हमारे चैनल पे आप लोग नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. My life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are.